गुलबर्गा शहर के यतीमखाना अंजुमन अंसारुसफा की जानिब से जलसाए बायाद हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह भारत रत्न मौलाना आजाद और अल्लामा इकबाल के लिए हर साल की तरह इस साल भी एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था। इस प्रोग्राम में यतीमखाना अंजुमन अंसारुसफा की निगरानी में चल रहे अलहुदा इस्लामिक स्कूल के स्टूडेंट्स के जरिए काफी अच्छे अंदाज में हजरत टीपू सुल्तान मौलाना आजाद और अल्लामा इकबाल की जिंदगी बयां कर इतिहास याद दिलाया गया है। मौजूदा दौर में मुसलमानों के इतिहास को मिटाने की कोशिश की जा रही है और ऐसे माहौल में यतीमखाना अंजुमन अंसारुसफा के जरिए आने वाले जनरेशन को इतिहास याद दिलाया गया है। यतीमखाना में हो रहे डेवलपमेंट की अगर हम बात करें तो जनाब मजहर हुसैन एडवोकेट की सदारत में कमेटी बनने के बाद से कई एक तब्दीलियाँ देखी गई हैं, जिसमें तालीम की अगर बात करें तो आलूदा इस्लामिक स्कूल के जरिए काफ़ी कम फीस यानी बिल्कुल ना के बराबर फीस लेकर बच्चों को बेहतर तालीम और कंप्यूटर क्लासेस, स्मार्ट क्लासेस और दीगर कई सहूलत दी गई हैं, जिसे स्कूल में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स का मुस्तकबिल बन सके। और इस मौके पर स्टूडेंट्स के अलावा मजहर हुसैन एडवोकेट, जब्बार गोला एडवोकेट, निसार अहमद वजीर और दीगर कमेटी के जिम्मेदारों ने भी हजरत टीपू सुल्तान, मौलाना आज़ाद और अल्लामा इकबाल के लिए ज़ोरदार बयान किया है। जलसाए बायाद में हुई एक्टिविटीज़ जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। This video presented by Manur Multi Speciality Hospital, highly qualified and well experienced doctors team for emergency and trauma care 24/7 at Bali Hills Circle Ring Road, Gulbarga. Today I would like to say about Hazrat Tipu Sultan Shahid Rahmatullah Alayh. Tipu Sultan was born on 10 November 1750 in Devanahalli. He is also known as the Tiger of Mysore. He was the ruler of the Mysore from 1782 to 1799, and he was also a scholar, soldier, and poet. Tipu was the eldest son of Sultan Haider Ali and his wife Fatima Fakhrunnisa. Tipu Sultan located very close to the Devanahalli, the birthplace of Tipu Sultan. The area around the place is known as Khasbagh. Tipu Sultan introduced several new law, including new coinage, a new lunisolar calendar, and a new land revenue system. Tipu Sultan started the growth of the silk industry in Mysore on the request of the French. He built a church, the first in Mysore, with French help. Tipu Sultan was fought four wars against the British to keep Mysore's independence. The ancestor were Julchikara Gotra from Jaunti village in Delhi. He had some of the best tutor to teach him various subjects like shooting, riding and swordsmanship, and joined his father in 1766. Invention of Malabar. Tipu at the age of 15 with a force of only 2,000 to 3,000 men captured the family of the Malabar chief. The Malabar ruler succeeded to Haider Ali because of Tipu's successful. Maulana Abul Kalam Azad was born on 11th November 1888. His real name was Abul Kalam Ghulam Muhyiddin. His father name was Maulana Khairuddin. His mother name was Alia. Maulana Azad was a journalist, author, poet and philosopher. He published the newspaper Al Hilal in the year 1912. He was the first education minister of independent India. He was awarded the Indian highest civilian honor, Bharat Ratna, in 1992. His birth anniversary, 11th November, is declared as National Education Day by the Government of India. He got his formal education at home in Arabic, Persian and Urdu. He joined the Indian National Congress in 1920. Azad was homeschooled and self-taught. Azad mastered in several languages including Hindi, Bengali, English. He published a poetical journal, Narangi Alam, and was editor of an weekly Al-Misbah in 1900. Sir Muhammad Iqbal was born on 9 November 1877. He was a South Asian Muslim writer, philosopher and whose poetry in the Urdu language is considered among the greatest of the 20th century. He is commonly referred to by the honorific Allama. Sir Muhammad Iqbal was born and raised in Sialkot, Punjab, in an ethnic Kashmiri Muslim family. Iqbal completed his BA and MA at the Government College Lahore. He taught Arabic at the Oriental College from 1899 until 1903. During this time, he wrote prolifically among the greatest Urdu poem from this time that remain popular are Tarane Hindi. The Haider Ali Maga Tipu Sultan Tanna Sannarindale Sakala Vidyagalannu Kelesuva Vyavastha Madida Avaru Urdu Persian Kannada Arabic Quran
ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ನ್ಯಾಯಶಾಸ್ತ್ರ ವಿದ್ಯಾ ಕಲಿತರು. ಬ್ರಿಟಿಷರ ವಿರುದ್ಧ ಪರಾಕ್ರಮವಾಗಿ ಹೋರಾಡಿದವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಮುಖ ಹೆಸರು ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್. ಅವರ ನಿಜನಾಮಧೇಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಶೇರ್ ಎ ಮೈಸೂರ್ ಎಂಬ ಅಂಕಿತದಿಂದಲೇ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರಸಿದ್ಧರಾಗಿದ್ದಲು. ಯುದ್ಧದಲ್ಲಿ ರಾಕೆಟ್ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನ ಪರಿಚಯಿಸಿದ್ದ ಮೊದಲ ವ್ಯಕ್ತಿ ಟಿಪ್ಪು ಸುಲ್ತಾನ್. ಕೇರಳದ ಮಲಬಾರ ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ವಿಧಿಸುತ್ತಿದ್ದ ಸ್ತನ ತೆರಿಗೆಯನ್ನು ರದ್ದುಗೊಳಿಸಿದ್ದರು. ಮೈಸೂರಿನ ಟಿಂಪುಯಿಗೂ ಬ್ರಿಟಿಷರಿಗೂ ನೀಡದ ಯುದ್ಧ ನಾಲ್ಕನೇ ಬಾರಿ. ಮೈಸೂರು ಯುದ್ಧದಲ್ಲಿ ನಾಲ್ಕನೇ ಮೇ 1799 ಶ್ರೀರಂಗಪಟ್ಟದಲ್ಲಿ ವೀರಮರಣ ಹೊಂದಿದರು. मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का असली नाम सैयद मुजुद्दीन था और आप 11 नवंबर 1888 को मक्का मौजमा में पैदा हुए. इनके वालिद दिल्ली के रहने वाले थे और वालदा मक्के की रहने वाली थी. इनकी वालदा ने एक पारसा और तालीम याफ्ता खातून थी. इन्होंने आज़ाद को दीनी और दुनियावी तालीम दी. इनकी तरबियत बेहतरीन तरबियत की. मौलाना अबुल कलाम आज़ाद बचपन ही से बहुत ज़हीन थे. इन्होंने उर्दू अरबी फारसी में बहुत जल्द महारत हासिल कर ली. मौलाना आज़ाद एक ज़बरदस्त बहुत बड़े लीडर थे. इन्होंने उर्दू अरबी फारसी में बहुत जल्द महारत हासिल कर ली. गहरे मुतालिया इनके इल्म में इजाफे का बायस बना. कुव्वत हाफिज़ा भी गैर मामूली था. 12 साल की उम्र में शेर कहना शुरू किया. 18 साल की उम्र में अखबार नूरज़े नामा वकील अमृतसर के मुदीर मुकर्रर हुए. मुल्क की आज़ादी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिए. आज मेरी तकरीर का मौजू है डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल, जिन्हें शायर मशरिक़ कहा जाता है. अल्लामा इकबाल ही बर्रे सगीर के वाहिद रहनुमा थे जिन्होंने अंग्रेज़ों की गुलामी में जकड़े मुसलमानों का एहसास किया. अल्लामा इकबाल एक अजीम शायर और बेमिसाल मुफक्किर थे. इन्होंने हिंदुस्तानी मुसलमानों में इनकलाब पैदा की. आप 9 नवंबर 1877 को सियालकोट में पैदा हुए. इकबाल का आबाई वतन कश्मीर था. इकबाल ने इब्तदाई तालीम सियालकोट में हासिल की. इकबाल ने लाहौर गवर्नमेंट कॉलेज से बीए और एमए की इम्तहान एजाज के साथ पास किए. आप आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लैंड और जर्मनी गए. इकबाल ने अपनी शहर को कौम की बेदारी और इस्लाह के जरिया बनाया. बांगे दरा वाले जिब्रील पयाम मशरिक और जरबी कलीम आपकी मशहूर किताबें हैं. आपका इंतकाल 21 अप्रैल 1938 में हुआ. आपको बादशाही मस्जिद लाहौर में दफन किया गया. शहीद टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलामा इकबाल जो एक अजीम शख्सियत और मौलाना आज़ाद जो हमारे हिंदुस्तान की आज़ादी में बड़ी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिए और एक बड़ी तालीमी शख्सियत एक दिली शख्सियत आज हम तीनों का जो है यहाँ पर चाहे वो आज़ादी के लिए हो या न तो एक दीन की बेदारी हो या इंसानियत की बेदारी हो अल्लामा इकबाल के तालुक से कराना और एक दीन तालीमी बेदारी हो ये सब चीज़ों को मालूम करने के लिए हमारे आने वाली नस्ल को इस तालुक से मालूम करने के लिए ऐसे प्रोग्राम जो है हमें बड़ी अक्लियत देते हैं इनमें हासिल करने के लिए. आप सबका मैं इस्तकबाल करता हूँ. जो माँ बाप आए हुए हैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ कि वो अपने बच्चों को सुनने के लिए आए हैं. लेकिन साथ ही साथ जो है ये मालूम भी आपको होंगे कि भाई हमारे असलाफ ने क्या किन चीज़ों से कुर्बानी दी और किन किन चीज़ों से आज इस मुकाम पर हम पहुँचे हैं. जैसे कि हम तीन सुरमाओं को हम एक दिन याद करने यहाँ पर बैठे हैं. मेरी मुराद सबसे पहले शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल, उनका जन्मदिन 9 नवंबर को मनाया जाता है हर साल. उसके बाद हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह यानी कि 10 नवंबर को मनाया जाता है. उसके बाद हमारे हिंदुस्तान के मायनाज शख्सियत पहले वज़ीर तालीम भारत रत्न मौलाना अबुल कलाम आज़ाद 11 नवंबर को मनाया जाता है. उसी की मुनासिबत से मैं इन तीनों सुरमाओं को मेरी जानिब से खराज अकीदत पेश करता हूँ कि क्या यह मुमकिन नहीं कि हमारे ख़ानदान हमारे घराने में भी ऐसी शख्सियात पैदा हों. इसके लिए आप लोगों को भी कोशिश करनी चाहिए कि मेरे बच्चे मेरी बच्ची मेरी लड़की मेरा लड़का
हमारे इस मुल्क हिंदुस्तान का बहुत बड़ा आदमी बनेगा, ये सोच ये फिक्र रखना चाहिए। अपने बच्चों को मोबाइल वगैरह से दूर रखें, जो भी स्कूल के डायरेक्शंस इंस्ट्रक्शंस रहते हैं उसको फॉलोअप करें, हमेशा अच्छे से अच्छे बनने की कोशिश करें। हमारी दुआएं नेक तमन्नाएं आप तमाम लोगों के साथ हैं। हज़रत टीपू सुल्तान शहीद की मेरा रोल मॉडल हैं वो, मैं उनको हमेशा पसंद करता हूँ, हमेशा मरते दम तक उनको पसंद करता रहूँगा। कि जब वो खाना खा रहे थे, अंग्रेज़ हमला किया, एक आदमी ने उनका सिपाही ने आकर उनको इत्तला की कि हमारे किले के बाहर अंग्रेज़ों ने तोप से हमला कर दिया है, आप यहाँ पर जो ही ये बात को सुनते हैं तो खाना को खाने को छोड़कर वो उठ खड़े होते हैं। फिर एक और एक उनके अंग्रेज़ों की तरफ से एक पैगाम आता है, अगर हज़रत टीपू सुल्तान शहीद अगर खुद को सरेंडर करते हैं, वो लोग उनके सामने उनकी शिकस्त को अगर तस्लीम करते हैं तो हम हजरत टीपू सुल्तान शहीद को छोड़ेंगे। तो उसके बाद हजरत टीपू सुल्तान कहते हैं कि 100 साल गीदड़ की जिंदगी से बेहतर एक दिन शेर की जिंदगी है, ये नारा हजरत टीपू सुल्तान शहीद लगाते हैं। ये शेर हमेशा याद रखना होगा। तो ये शेर कहते हुए, ये बात कहते हुए हजरत टीपू सुल्तान शहीद सिपाही की तरह, एक आम सिपाही की तरह, पूरी दुनिया में बहुत सारे बादशाह आए होंगे, बहुत सारे रूलर आए और चले गए, लेकिन हजरत टीपू सुल्तान शहीद वाहिद एक ऐसा बादशाह था जो सिपाहियों की तरह लड़ता था। हाथी के ऊपर, बड़े इसके ऊपर नहीं, वो घोड़े पर रहने वाला या नहीं तो पैदल उनकी लड़ाई होती थी जंग के दौरान। वो तलवार लेकर निकलते हैं और अंग्रेजों के साथ मुकाबला करते हैं, अंग्रेजों के साथ लड़ते हैं। उनको फिर मीर सादिक जैसे लोग वहां पर होते हैं, उनको धोखा देते हैं। मीर सादिक एक गद्दार होता है जिसकी वजह से वहां पर किले की पिछली दीवार को तोड़ा जाता है और उसके जरिए से अंग्रेज अंदर घुसते हैं तो हमला होता है। तो लड़ते लड़ते उनको गोली लगती है, तलवार पे हमला होता है, तो वहां पर वो नीचे गिरते हैं, बेहोश होते हैं। फिर एक दो अंग्रेज सामने आते हैं, अचानक उठ के फिर दो जनों को मारते हैं। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उनकी सांस निकल जाती है और शहीद हो जाते हैं। जो लड़ा था सिपाहियों की तरह, भारत में ऐसा बादशाह पैदा ना हुआ, जो लड़ा था सिपाहियों की तरह, भारत में ऐसा बादशाह पैदा ना हुआ, रूह तो हुई तन से जुदा, हाथ तलवार से जुदा ना हुआ। साहब, हम यतीम खाना अंजुमन अंसारुसफा कमेटी के सदर साहब सैयद मज़र हुसैन साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, और सेक्रेटरी साहब खबरुज़मा इनामदार साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, और यतीम खाने के हमारे मेम्बरान जब्बार गोला साहब और निसार वजीरा साहब तहसीलदार और फारूक पंजा का, और उसके साथी जो है ना, जो बच्चे आज जो पार्टिसिपेट करे हैं उनका भी जो है ना, मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और पेरेंट्स जो अपना कीमती वक्त निकाल कर आए और सारी चीज़ जो है ना, बच्चों को भी जो है ना हिम्मत अफजाई दिए, हाँ इस्माइल कारीगर, उनका पेरेंट्स का भी शुक्रिया अदा करते हुए हमारे कमेटी के मेम्बरान सीनियर मोस्ट हमारे इस्माइल भाई कारीगर, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ, और पेरेंट्स का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। टीचर्स HM जो HM हमारे आलूदा इस्लामिक पब्लिक स्कूल के जो HM हैं, टीचर्स हैं, स्टाफ्स हैं, ये लोग भी जो है ना बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से तैयारी कराए हैं, उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, और मीडिया का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा मेरे बच्चे यहाँ पे 4 बच्चे पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छी तरीके से पढ़ रहे हैं, तालीम पूरा अच्छा दिए जा रहे हैं, और क्लास कंप्यूटर क्लासेस भी दिए रहे हैं, और मैं तो जिस दिन से डाला हूँ उस दिन से बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को यहाँ पे आके। जो बच्चे पढ़ रहे हैं हर पार्टी में शामिल हो के अच्छे से अच्छा पढ़ाई कर रहे हैं, मैं इससे ज़्यादा नहीं बोल सकता। शुक्रिया बच्चों को इनामत से नवाजे। तन्नू महक सदर साहब से गुजारिश करती हूँ इनामत से। तमन्ना तहरीन सदर साहब से गुजारिश करती हूँ इनामत से नवाजे। नेक्स्ट सैयदा शिफा सदर साहब से ख्वाहिश करती हूँ इनामत से नवाजे। सबा मैं सेक्रेटरी साहब से गुजारिश करती हूँ उन्हें इनाम से नवाजे। के बाद मोहम्मद साहिल
मोहम्मद साहिल। मैं जॉइंट सेक्रेटरी साहब से गुजारिश करती हूँ मोहम्मद साहिल को इनाम से नवाजे। इसके बाद जहरा, मैं निसार अहमद वजीर साहब तहसीलदार से गुजारिश करती हूँ वो जहरा को इनाम से नवाजे। नेक्स्ट मोहम्मद फेरोज, मैं जनाब जब्बर वाला एडवोकेट सर से गुजारिश करती हूँ वो मोहम्मद फेरोज को इनाम से नवाजे। नेक्स्ट मोहम्मद इस्माइल, मैं मोहम्मद इस्माइल कारीगर साहब से गुजारिश करती हूँ वो इस्माइल को इनाम से नवाजे। इस्माइल कारीगर साहब। इसके बाद चांद रेहान, नेक्स्ट चांद रेहान, फारूक पंजे सर से मैं गुजारिश करती हूँ वो चांद रेहान को इनाम से नवाजे। नेक्स्ट तन्नु महक, तमन्ना तहरीम, मोहम्मद साहिल, आप आइए स्टेज पर। जब्बर गोला एडवोकेट साहब आपको इनाम से नवाज रहे, नगद इनाम, पैसों के नगद इनाम से नवाज रहे। तन्नु महक, तमन्ना, मोहम्मद साहिल। This video presented by Manur Multi Speciality Hospital, highly qualified and well experienced doctors team for emergency and trauma care 24/7 at Bali Hills Circle Ring Road, Gulbarga.